बहुत सारे साल बीत गए, पौधे पेड़ हो गए, पेड़ तख्तपोश। स्मृतियों की थकान में थका मैं, जब भी पीठ सीधी करने को लेटता हूँ इस पर, वृक्ष मुझसे बात करता है। हम दोनों के पास कहने के लिए अब भी कुछ नहीं होता। जो एक बार वृक्ष के नीचे खड़े हो, अपनी तर्जनी के नाखून से कुरेद नहीं लिखा होता मेरा और तुम्हारा नाम तुमने हरी छाल पर। पेड़ को तुम्हारी तर्जनी के नाखून की चुभन अब भी है, बताता है वह अक्सर। पेड़ बहुत बातूनी है, पतझड़ के जिक्र करते हुए जाने क्यों हर बार तुम्हें पेड़ और मुझे पत्ता कहता है। गहन विस्मृति में हो तो कह देता है इससे बिल्कुल उलट भी। पेड़ को याद है उसके पुराने पड़ोस में बस्ती चरगाही, उसे अब भी प्यार है घास चरती भेड़ों बकरियों और अशांत गायों से। उसे याद है आरी के दांतों की गिनती और रेते जाते हुए भोगा हुआ दुख। पेड़ फलदार मौसमों के साथ आते पत्थरों से दुखी नहीं था। बच्चों का छूना लपकना और फुनगी तक जाना उसे याद आता है। पिछली रात भी किसी सपने में बड़बड़ाते हुए उसने डांटा कुछ बच्चों को नाम लेकर। हम अकेले होते हैं मेरे कमरे में हर रात। पिछली बार मेरे लेटते ही पूछा उसने, तुम जमीन पर नहीं सो सकते? यकीनन वह कह रहा था, जरूरी नहीं हर रात तख्तपोश रखा जाए तख्तपोश पर ही। वक्त के होठों पर प्रेम गीत एक किताब है जो कि दीपक अरोड़ा के द्वारा लिखी गई है। इन्हें मैं नहीं जानता, मैंने इनको कई बार ढूंढने की कोशिश भी की अलग अलग सोशल मीडिया साइट पर, लेकिन कहीं से इनका कुछ पता या आईडी वगैरह नहीं मिल पाया। अगर आप में से किसी के पास हो तो ज़रूर नीचे कमेंट कर दीजिएगा। तो ये किताब मुझे मेरे एक दोस्त ने दी थी और तारीख मुझे नहीं याद है कि उन्होंने कब दी थी, लेकिन जब पढ़ा इसको तो काफ़ी बहुत सारी अच्छी अच्छी कविताएँ हैं इसमें। लेकिन ये जो आखिरी कविता है बिल्कुल आखिरी पन्ने पर आती है, ये मुझे बेहद पसंद आई थी। पहली बार पढ़ने पर समझ नहीं आई थी, लेकिन दूसरी बार जब पढ़ा तो लगा कि हाँ ये कुछ अलग बात है इसमें।